अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू के विड्स चैनल। दोस्तों, मैं अपनी बाइक चला रहा था और रास्ते में मुझे फील हुआ कि इसकी एग्जॉस्ट की जो साउंड है वो चेंज हो गई है। तो जब मैं घर में आया इसको मैंने चेक किया, तो सबसे पहले मैं आपको साउंड चेक करवा देता हूँ। आप ज़रा इसकी साउंड सुने। तो इस साउंड से क्लियरली पता चल रहा है कि जो एग्जॉस्ट सलेंसर है जो अटैच है हेड वाली साइड से, वहाँ से एक्स्ट्रा शोर आ रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ से कोई गैस लीक हो रही है। अगर आप इसके ऊपर हाथ रखेंगे तो चूंकि अभी ठंड भी है तो आसानी से जिसका गैसेज हैं उसका प्रेशर और उसके जो गर्म गैसेज हैं वो फील होती हैं। तो इसके अंदर होता है कि इसके अंदर एग्जॉस्ट सील होती है, जब वो ख़राब हो जाती है, डैमेज हो जाती है, तो वहाँ से गैसेस लीक होने लग जाती हैं। तो अभी मैं इसकी एग्जॉस्ट सील चेंज करूँगा और इसका प्रोसीजर आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले इसके ऊपर 2 एल्की के बोल्ट्स लगे होते हैं यामाहा बाइक्स के केस में। अगर दूसरे बाइक है तो एल्की के अलावा भी कोई बोल्ट हो सकते हैं। बहरहाल ये 2 बोल्ट्स हैं, इसको मैं खोलूँगा और ये बोल्ट्स रिमूव कर दूँगा। इसके बाद जो एग्जॉस्ट का पिछला माउंट है उसके ऊपर एक बोल्ट लगा होता है, वो बोल्ट लूज़ कर देना है, उतारना नहीं है, जस्ट लूज़ करना है ताकि इसके अंदर थोड़ी गैप आ जाए, प्ले आ जाए, साइलेंसर फ्री हो जाए हमारा। जब साइलेंसर फ्री हो जाएगा तो आगे से जो हेड के साथ है वहाँ से आसानी से उतर सकेगा। तो आगे से जो एग्जॉस्ट है उसको बाहर करना है, तो बाहर निकल आएगा और इसके अंदर जो सील है उसको निकाल लेना है। सील की हालत आप देख सकते हैं ख़राब हो चुकी है। तो अब मैं इसकी थोड़ी सी सफाई करने के बाद इसमें नई सील डाल दूंगा। अगर आप कोई अच्छी बाइक जैसे कि यामाहा बाइक्स, सुजुकी की बाइक्स या फिर होंडा की CB150F खरीदने का सोच रहे हैं या आपके पास ऑलरेडी बाइक है लेकिन आप उसके महंगे स्पेयर पार्ट से परेशान हैं, तो अभी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि के विड स्टोर पे आपको इन सब बाइक्स के पार्ट्स काफ़ी मुनासिब रेट पे मिलेंगे और डिलीवरी ऑल ओवर पाकिस्तान अवेलेबल है। तो अभी ऑर्डर प्लेस कीजिए और अपने बाइक के स्पेयर पार्ट्स मुनासिब रेट्स पे घर बैठे हासिल करें। सील को बिठाने के बाद जो एग्जॉस्ट है उसके ऊपर रख के इनलाइन करके इसके ऊपर बोल्ट्स लगा देंगे। याद रखिएगा कि जब भी आप इसको फिट करेंगे तो सबसे पहले आपने जो हेड वाली साइड के एग्जॉस्ट के बोल्ट्स हैं वो अच्छे से टाइट कर देने हैं। उसके बाद जो पिछली माउंट वाली साइड है उसको बाद में टाइट करेंगे। तो ये था सिंपल सा प्रोसीजर मोटरसाइकिल की एग्जॉस्ट सील चेंज करने का तरीकाकार। अभी मैं आपको बाइक की साउंड चेक करवाऊंगा, बिल्कुल स्मूथ साउंड हो जाएगी। के वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। अपना और दूसरों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।